वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल GM मेडिकल नॉलेज में। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं मीनोलास्ट LC। दोस्तों इस वीडियो में हम इस टैबलेट के बारे में बताने वाले हैं। इससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ। दोस्तों ये मीनोलास्ट LC टैबलेट जिसमें मॉन्टेलुकाट सोडियम लेवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड का कॉम्बिनेशन है। दोस्तों इसमें जो दवाइयाँ हैं वो किस काम में आती है ये हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों ये मोनोलास्ट LC जो गोली है इसका इस्तेमाल एलर्जी में किया जाता है। एलर्जी हो जाती है, छींक आती हैं, बार बार छींक आना और नाक से पानी बहना, खांसी हो जाना, अस्थमा हो जाना और आँखों से पानी निकलना, दमा, सांस का फूलना। दोस्तों ये एलर्जी में बहुत अच्छा काम करती है। छींक, जुकाम और खांसी में इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। इसमें दोस्तों लेवोसिट्राजिन दवाई है। दोस्तों सांस फूल जाती है जिन लोगों की, उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करती है। नाक से पानी जो बहता है उसको बिल्कुल ये बंद कर देती है। दोस्तों इस टैबलेट का बहुत अच्छा रिजल्ट है। लीफोर्ड कंपनी इसको बनाती है। दोस्तों इस टैबलेट को हम किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से ख़रीद सकते हैं। दोस्तों इसका जो प्रिंट रेट है वो 130 रुपये है। इससे कम में ही इसको हम किसी भी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।